का स्वागत हमारे YouTube चैनल पे। गाइस देख सकते हो ये बर्नर है और ये इसमें लगता है और ये चल रहा है तो बॉयलर हमारी देख सकते हो गाइस। और ये हमने कंप्लीट कर चुके हैं, आगे बनने लगेगा। देख सकते हो गाइस देख सकते हो हम लोग और ये तो तेल कम ज़्यादा होता है। देख सकते हो गाइस ये कम हो और इससे बढ़ जाता है तेल। ये चीज़ है गाइस, ये हमारा बॉयलर कंप्लीट हो चुका है।